हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग गाइस? आशा करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे। तो गाइस यहाँ पर थंबनेल देख के समझता हूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गाइस क्या आपके पास सैमसंग का गैलेक्सी F06 डिवाइस है? जी गाइस, अगर आपके पास भी सैमसंग का F06 5G लोग कमेंट करने कि हमारे पास में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या आ रहा है, कैसे ठीक करें। तो गाइस यहाँ पर मैं इसको 100% फिक्स कहूँ उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करना, यहाँ पर पहली बार आए हो सब आप लेना, हम ऐसे इन्फॉर्मेशन लोग के लेके आते रहते हैं। कोई सवाल आपका कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। वैसे आपका सवाल, आपका रीजन कुछ भी हो, जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया है स्पीकर में साउंड कम हो चुका है, किसी भाई का सवाल है स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिसको साउंड कम आ रहा है, किसी भाई का सवाल है स्पीकर का वॉल्यूम बिल्कुल रुक गया है, कैसे ठीक करें। तो सबसे पहली बात आपको करना है कि आपको जाना है सिंपली सेटिंग के अंदर। जैसे कि यहाँ पर सेटिंग में आओगे, सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सॉफ्टवेयर अपडेट का। जैसे किसी भाई का सवाल था कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया है हमारे स्पीकर में साउंड कम हो चुका है, आ नहीं रहा है। तो गाइस यहाँ पर अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट करेंगे, उसमें आपके बग फिक्स हो जाएंगे। कभी कभी होता क्या है, सैमसंग के डिवाइस में जनरली अपडेट्स आते हैं, बग आते हैं, जिससे हमें काफ़ी सारी प्रॉब्लम देखने के लिए मिलती हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद आपका डिवाइस है आवाज़ स्लो कम हो गई है या आ ही नहीं रही है, तो आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को रिलीज करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर सॉफ्टवेयर अपडेट के ऊपर ही आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एसबिलिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एसबिलिटी पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा हेयरिंग एनहेंसमेंट, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप हेयरिंग एनहेंसमेंट पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको सबसे नीचे आना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा कनेक्ट ऑडियो फोन स्पीकर। अगर आपको ऑडियो प्रॉब्लम आ रही है तो आप ऑडियो को कर सकते हो, फोन स्पीकर में प्रॉब्लम आ रही है तो आप फोन स्पीकर को ट्राई कर सकते हो। आपको करना क्या है, लेफ्ट या राइट है यहाँ पर आपको चेक करना है सबसे पहली बार। ठीक है, अगर ये लेफ्ट या राइट दिख रहा है तो आपको बीचों बीच में लगा देना, प्रॉपर तरीके से स्पीकर में साउंड आने लगेगा। यहाँ से क्या कर सकते हो, अगर आपके डिवाइस में दो स्पीकर हैं तो आप एक को बंद कर सकते हो, एक स्पीकर तो परमानेंटली बंद कर सकते हो। तो आपको चेक कर लेना लेफ्ट या राइट तो नहीं है, अगर है तो आपको डिफॉल्ट पर कर देना, बीचों बीच में प्रॉपर तरीके से स्पीकर में साउंड आने लगेगा। किसी भाई का सवाल है कि भाई हमारा तो ऑलरेडी डिफॉल्ट पे लगा हुआ है फिर भी साउंड कम आ रहा है या नहीं रहा है, तो आपको एक बार लेफ्ट या राइट करके करना, एक बार हिला देना, कभी कभी ऑटोमेटिक साउंड रुक जाता है, वो प्रॉपर तरीके से आने लगेगा। ठीक है, देन आपको आना सिंपली बैक। अब किसी भाई का सवाल है कि भाई हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिससे साउंड कम आ रहा है, या हमारे मोबाइल पानी में गिर गया, पानी में स्पीकर में पानी भर चुका है, कैसे निकालें। अगर आपको लगता है स्पीकर में धूल मिट्टी या कुछ भी भर गई जिसको साउंड नहीं आ रहा है, तो आपको एक गूगल पे जाना, किसी भी ब्राउजर पे चले जाना। ठीक है, और यहाँ आपको सर्च करना क्लियर स्पीकर। जैसे आप क्लियर स्पीकर सर्च करोगे, आपके सामने एक ऑप्शन आएगा जिसका नाम है, वेबसाइट का नाम है फिक्स माई स्पीकर, इस पर आपको क्लिक करना है। ये वेबसाइट बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो आपको कोई पैसा या चार्ज नहीं देना, बट आप यहाँ पर आपको ऐड वगैरह दिखाई दे सकते हैं, देख सकते हो ऐड आ गए, तो आपको ऐड को हटा देना है। आपको ऊपर करना है स्क्रीन को, ये आपको दिखाई देगा क्लिक और टैप द बटन अबव टू एक्टिवेट ब्लोअर, आपको ये बॉटल सा निकलता दिखाई दे रहा है, इसको आपको इस पर क्लिक करना है। चलिए हम क्लिक करते हैं। तो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी सब कुछ निकाल कर फेंक देगा, आपका स्पीकर क्लीन एंड साफ हो जाएगा, जिससे साउंड है प्रॉपर तरीके से आने लगेगा। एंड इसी पे क्लिक करने से ये ऑन होगा, इसी पे क्लिक करने से ऑफ होगा। तो आप 2-3 बार चला देना, 20-20 सेकंड तक, आपका स्पीकर में पानी वगैरह कुछ भी भरा हो, धूल मिट्टी प्रॉपर तरीके से साफ करके फेंक देगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करना, यहाँ पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू सो मच की वीडियो में बस इतना ही।